Hello, what's up? Hi. Well, the fact that the event is live, I think it's very exciting to watch award function live. Because the thode thode bloopers hote hain, I think they're cute and funny. And of course, a lot of my friends are nominated. I am nominated, so I'm looking forward to see, you know, who's winning, and I'm really excited. Supporting actor. Even I don't know actually. But I truly feel that it's been a brilliant run. It's a great show. It's a great family, and all good things, great things come to an end. Agar band bhi hota hai, to it's okay. Nayi cheeze sabke life mein aa jayengi. But I'm really thankful that I was part of a successful show like Yeh Hai Mohabbat. Well, I feel really blessed, and I think. We actors are who we are because of all our fans. So thank you for always supporting us, for loving us, for accepting us in Nagin 3. And please keep showering your love, and we'll keep working hard. I think I feel really blessed and lucky that I got a chance to get a part of the good shows. Hopefully, it's just the beginning, and I'll get to do more exciting work. I've already been in Big Parda, but main filmon ke piche nahi bhag rahi. Main is industry mein bahut khush hoon. I am content. I'm happy. I have a great life. And agar kuch aisa exciting sa film ya acha role aa jata, I'll definitely do it. Yeah. I've already done galti se mistake, and in the future also I'm sure I will do something or the other. Fingers crossed. I hope ki mujhe koi aisa role, challenging role mile aur jise karne mein mujhe bahut maza aaye. No, she shouldn't. She's too sweet and too honest to be in politics. Three songs. Lamborghini chalai janeo, and then of course my song, Teri Yaad, and then which other song? Oh, Taki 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 Rumba, Taki Taki Rumba. Yeah, probably. Thank you. Thank you. We are very excited actually. We are very happy to be here actually, because ye ek mauka hota hai where you get to meet all your old friends from the industry. So I think that's the best thing of being a part of this function. And nomination is the... And the nomination of course. It's the added candy. Not really. Yeah. We are naturally like this. Yeah, I mean, I just picked, I typically like pastel colors and lighter colors, so I picked like a nice pastel gown, and my parents are jewelers, so I picked jewelry from their collection, and yeah, I think it's
kind of fun. I'm just very, I get very excited to do different hairdos. मुझे बहुत पसंद है मेरे बालों के साथ एक्सपेरिमेंट करना. तो दीज ओकेजन्स काइंड ऑफ गिव मी एन अपॉर्चुनिटी टू डू समथिंग फन. आई एम वेयरिंग अर्चना कोचर्स गाउन. दिस टाइम आई हैव एक्सपेरिमेंटेड विद द डिफरेंट कलर एंड डिफरेंट कट. सो दैट्स इट एंड माय हेयर आर सेम. आई मोस्टली कीप इट लाइक दिस. I'll be celebrating Holi with my family, with a lot of colors, sweets, and dance, water. Just play safe Holi. Yeah, play safe Holi. I am actually going to be performing tomorrow. I am a Bharatanatyam dancer, so on the occasion of Holi, I have a beautiful performance celebrating Holi. But yeah, everyone please have a very safe and clean Holi if possible. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. मैं एक्साइटेड हूँ क्योंकि कितने सारे लोगों को यहाँ आज अवार्ड्स मिलने वाले हैं, कितने सारे लोग अपने बारे में फील गुड करेंगे, कितने लोगों को टेली अवार्ड्स अप्रिशिएट करेगा आज. तो आई एम रियली वेरी हैप्पी. मैं किसी चीज़ के लिए नॉमिनेटेड नहीं हूँ, मैं सपोर्ट के लिए आई हूँ अपनी फ्रेंड के लिए सुरभि, और बस वो आने वाली है तो बस दैट्स इट. और जो मेरे और फ्रेंड्स हैं वो लोग कोई नहीं आ रहा सिवाय सुरभि के. सो आई रियली मिस इश्कबाज, आई मिस एवरीबडी एंड माई दे ऑल आर माई गर्ल फ्रेंड्स. आई पार्टी विद देम, आई मीट वेरी ऑफन एंड या लास्ट नाइट ऑल्सो वी वेयर टुगेदर. सो इश्कबाज ने कम से कम अच्छे फ्रेंड्स दिए एंड आई रियली मिस एवरीबडी. अगर मैं सच बोलूँ तो मैंने कोई मेहनत नहीं करी है क्योंकि मैं शूट से आ रही हूँ. सो मेरा मेकअप शूटिंग का है और आई वॉज़ वेयरिंग समथिंग डिफरेंट. डिज़ाइनर फ्रेंड जो है उसने मुझे कुछ और दिया था बट अनफॉर्चुनेटली फिटिंग्स वर नॉट राइट. सो आई हैव टू वेयर माई पर्सनल स्टफ. सो ये मेरा पर्सनल है. सो सोचा मैंने कुछ और था और एग्जैक्टली पहना कुछ और है, मेरा हेयर स्टाइल कुछ और है लास्ट मोमेंट पे. सो मैंने बिल्कुल रेडी, मतलब मैंने कोई तैयारी नहीं करी और जो तैयारी थी फ्लॉप हो गई. होली के मेरे प्लान्स है या तो जूम पार्टी या टाइम्स ऑफ इंडिया पार्टी, बट आई थिंक आई प्रिफर टाइम्स ऑफ इंडिया पार्टी. सो शायद वहाँ जाऊँ. थैंक यू. वही जो पिछले इतने सालों से होता चला आ रहा है. अवार्ड नाइट है तो अवार्ड्स तो बटेंगे और खैर इसको तो इनफैक्ट पहले टेली अवार्ड्स में मैं आया था एंड दैट वाज अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम बैक. आई कांट इवन रिमेंबर. देश में निकला होगा चांद दोस्तों में शुरू नहीं हुआ था. सो बट देन दे हैव बीन डूइंग अ फाइन जॉब बिकॉज इतने साल किसी भी अवार्ड फंक्शन का जो है कंटिन्यू करना दैट सेज अ लॉट अबाउट द सक्सेस ऑफ द शो. सो ऑल द बेस्ट टू देम एंड hoping to have a great evening today.
God, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Acha, yeah, beautiful. जी बहुत अच्छा ये माहौल है. इंडियन टेली अवार्ड्स ओवर द इयर्स बहुत बड़ा हो गया है और पूरी टेलीविज़न इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट करता है, तो बहुत अच्छी बात है. और इतना बड़ा अच्छा सा माहौल देखकर बहुत खुशी होती है मुझे, और अच्छे अच्छे परफॉर्मेंसेस ज़रूर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ. और लोग जो प्रोस्पेक्टिव अवार्ड विनर्स हैं उनको मेरी बेस्ट विशेष शुभकामनाएँ. नहीं, होली रंगों का त्यौहार है, सब लोग त्यौहार होली रंगों से मनाएंगे, तो कोशिश करूंगा मैं भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत शामिल हो जाऊं. पॉजिटिविटी का त्यौहार है तो पॉजिटिविटी के साथ उसको खेलना चाहिए. थैंक यू. दैट्स इट. कहीं यहाँ कुछ अभी पिक्चर्स करने दो यार पहले. Yes, yes, really excited. This time I'm nominated for my character RJ Jay from Internet Wala Love for Best Actor. And I hope, first of all, I'm feeling really, really lucky to be part of this awards and nominated for the Best Actor category. And jo bhi result hoga, hope for the best. I'm really gonna miss it. I guess this character RJ Jay, जिस टाइप का कैरेक्टर था, जिस टाइप का शो था, बहुत कम शो बनते हैं टेलीविजन में ऐसे. एंड आई एम रियली रियली लकी टू बी पार्ट ऑफ दिस शो एंड ट्राई टू गिव माय 100% एंड फॉर विच आई एम शायद सक्सेसफुल हुआ तभी शायद यहाँ पे हूँ. एंड यही कहना चाहूँगा कि आई एम लकी एंड आई विल मिस दिस शो. राइट राइट. इसके बाद क्या करना है, ये तो आपने डिफ़िकल्ट क्वेश्चन पूछ लिया. कोई भी शो करने के बाद जब ख़त्म होता है ना, आपको बहुत एम्प्टी फील होता है. बिकॉज मेरा ऐसा है कि मैं कोई भी शो करता हूँ, आई ट्राई टू गिव ऑल माई 100%. पर अब वो चला गया है तो अब कोई और नई एक्साइटिंग चीज़ जब तक लगेगी नहीं, जब तक मज़ा नहीं आएगा, जब तक ऐसा नहीं लगेगा आई कैन चैलेंज माई सेल्फ, तब तक तो नहीं. पर आई एम श्योर बहुत जल्दी कुछ बहुत ही डिफरेंट अवतार एंड डिफरेंट लुक के साथ. थैंक यू सो मच. थैंक यू. आई विश यू ऑल वेरी हैप्पी होली. घर पे रहिए, मजे करिए, रंग लगाइए, गुजिया खाइए एंड एंजॉय कीजिए. बाय बाय. यस, हाउ आई विल सेलिब्रेट इट. कुछ फ्रेंड्स घर पे आएंगे, मॉम लंच बनाएंगी, जिनको पसंद है वो भांग पियेंगे और कलर्स के साथ, ऑर्गेनिक कलर्स के साथ होली खेलेंगे. दैट्स इट. बाय बाय. हाय. वेल, बहुत सारे रिस्पॉन्सेज थे जो मुझे बहुत पर्सनली बहुत अच्छे लगे और मुझे उससे खुशी मिली. द फोरमोस्ट दैट इज वेरी क्लोज टू माय हार्ट इज केम फ्रॉम मिस्टर रोहित शेट्टी. उनको मेरा काम बड़ा पसंद आया था एंड उन्होंने मुझे कुछ कॉम्प्लीमेंट्स दिए थे विच विल स्टे विद मी फॉर सम टाइम. एंड या आई एम हैप्पी कि लोगों का प्यार मिल रहा है, छोटे पर्दे पर भी मिला और बड़े पर्दे पर जाने की कोशिश की तो वहाँ भी मिला. सो आई एम हैप्पी, आई एम कंटेंट एंड आई एम होपिंग फॉर अ ग्रेट जर्नी आई. Well, willing word doesn't fit in your sentence. You don't will to work with him. You go and run and start working with him. It's a dream come true for everybody. And so if someday that dream also comes true, it will be fantastic. No, that's unfortunately I was misquoted. There's no plans like that.
and that was just a miscommunication that had happened. So right now I'm just focusing on my work, that's it. Well, excited to bahut time ke baad bahut doston se mil raha hu, purane doston se mil raha hu. It's always a good feeling when you come to an award ceremony and meet lot of old friends. Nomination hai category mein, agar award mil gaya to party karenge, agar nahi mila to thodi choti party karenge. So those are the plans. Well, I'm working right now on a series for Z5. It's called Kafir. It's a series that I've started working on, and that should be out very soon. It's the first time that I'm trying something very different, romance. Maine kabhi bhi out and out romance nahi kiya tha. So I'm hoping that I get to romance nicely, and it turns out to be good. Fingers crossed. Well, not special plans abhi nahi hai. I guess it will be a regular day. Puja hogi and sweets batenge family mein, and some friends will come, and you know, we organic colors se hum log holi khel ke we'll just go back. Organic word maine janbujh ke usme dala hai taki main apne viewers ko bata sakun that please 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 use organic colors. Wishing everyone a happy Holi. Be safe, be considerate, don't waste a lot of water. Remember the amount of water that you want to use to clean yourself will be utilized by a lot of people in small villages for a week's time for their regular needs. So be considerate and have a safe and happy Holi. Thank you. Thank you guys. Thank you. Puneet. Puneet. अवार्ड फंक्शन फिलहाल मुझे और सुरभि को तो नहीं मिल रहा है, लेकिन हमारे कुछ फ्रेंड्स हैं जिनका नाम नॉमिनेट है, तो हम उनके लिए विश कर रहे हैं कि हमारे फ्रेंड्स को अवार्ड मिल रहा है, तो समझो वो अवार्ड हमें ही मिल रहा है. और काफ़ी एक्साइटेड है हम लोग इस अवार्ड शो के लिए. हो सकता है नेक्स्ट ईयर हम दोनों को मिल जाए. एक्चुअली संजय गगनानी इज़ नॉमिनेटेड एंड दैट टू ही सच अ पॉजिटिव एंड ही सच अ स्वीट गाय एंड ही इज़ नॉमिनेटेड इन अ नेगेटिव कैटेगरी. सो आई एम सरप्राइज टू सी यू नो एक पॉजिटिव लड़की में नेगेटिव रोल के लिए अवार्ड कैसे मिल रहा है. सो आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी हिम गेटिंग. आई होप ही गेट्स दिस अवार्ड यू नो. या शादी के बाद ये मेरा पहला रेड कार्पेट है एंड आई मेड श्योर दैट आई वेयर अ प्रॉपर एक्चुअल सिंदूर एंड अ प्रॉपर बिग मंगल सूत्र यू नो. शूट पे तो हदीन करते हैं बट पहली बार फॉर द रेड कार्पेट आई एम डूइंग इट एंड आई कॉल्ड माय प्रवीण आई मीन माय हस्बैंड. ही इज इन दिल्ली. ही जस्ट टेकिंग अ फ्लाइट टू बॉम्बे एंड आई शोड हिम. आई सेड बेबी मैंने आज सिंदूर लगाया है. सी प्रवीण आ रहा है. सो आई एम वेरी एक्साइटेड कि शादी के बाद मेरी पहली होली है. सो आई एम वेरी एक्साइटेड एंड लकीली आज
ये पायलट्स का हर 6 महीने में एग्जाम होता है, तो आज प्रवीण का लास्ट पेपर था. इमेजिन वो आज भी एग्जाम दे रहा होता है. इमेजिन सो ही इज़ कमिंग फॉर द होली. ना मेरी एक्साइटेड कि मेरी शादी के बाद पहली होली है, और मैं जनरली होली में किसी को छोड़ती नहीं, तो अपने पति को तो मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाली हूँ, उसको तो मैं कस कस के रंग लगाऊंगी. हैप्पी होली दोस्तों. और कल इसी बहाने हम सारे फिल्मी फ्रेंड्स आपस में मिलेंगे. एक होली ऐसा फेस्टिवल होता है कि ना चाहके भी आप अपने पुराने दोस्तों से मिलना हो जाता है, और ये छोटा सा एक हमारा फिल्मी फेस्टिवल हो जाता है. थैंक यू सो मच. हैप्पी होली ऑल ऑफ यू. हैप्पी होली एवरीवन. थैंक यू. Well, I'm just excited for the awards. I've just got to know it's the 15th year, so it's an amazing lineup. It's an amazing tradition that they've been up to, and it's just good to be here and to be a part of it. I can't hear you. Can you be a little more audible? I'm just here to boost my friends. I'm just here to support everyone, and I'm just here to have a good time. Thank you. मोहन तो हम हस्बैंड वाइफ दोनों ही नॉमिनेटेड है इस बार टेली अवार्ड्स में. मैं सपोर्टिंग एक्ट्रेस के तौर पर नॉमिनेटेड, मैं नेगेटिव के लिए. एंड हम बहुत ही तहे दिल से धन्यवाद करना चाहते हैं हमारी पूरी ऑडियंस का, जो हमारे शो को देखती हैं, हमारे कैरेक्टर्स को पसंद करती हैं, और जितना हार्डवर्क हम अपने कैरेक्टर्स के लिए लगाते हैं उनको एक्सेप्ट करती हैं. सो थैंक यू सो मच, एंड वी रियली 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 एक्साइटेड फॉर द टुडे. या टोटली एक्साइटेड. थैंक यू. Awesome.